जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पाप डे बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की लगता है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देख। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख। और इसका तो पापड़ी बन गया।